खड़े होकर शलवार पहनना इंसान को संगदिल बनाता है। जैतून की मालिश बदन पर करने से शैतान 40 दिन तक दूर भाग जाता है। जुम्मे के दिन नाखून काटने से बीमारियों से शिफा मिलती है। खाना खाने के बाद बर्तनों को उंगलियों से साफ करने से रिस्क में इजाफा होता है। हर जुम्मे के दिन सदका करने से वालिदैन कब्र के अजाब से महफूज रहते हैं। बावजू रहने से रिस्क और उम्र में इजाफा होता है। एक अनार खाने से दिल 40 दिन तक मुनव्वर रहता है। अगर बिस्मिल्लाह पढ़ ली जाए तो शर्मगाह और शयातीन के दरमियान एक पर्दा बन जाता है। अगर आपके पाँव सुन हो जाएं तो दुरूदे पाक पढ़ने से वो फौरन खत्म हो जाता है। और जो शख्स निहार मुँह 7 खजूरें खाएगा उस पर कभी कोई जादू असर नहीं कर